हेलो गाइस, तो फाइनली आज मेरे पास है मैस्ट्रो एज। तो हम इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है वो मैं दिखाता हूँ आपको। इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम है वो कुछ ऐसी है। जब हम सेल्फ मारते हैं इसका तो आप इसकी आवाज़ सुनना। तो कुछ ऐसी साउंड आ रही है, आपने सुनी? मैं दोबारा एक बार आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ गाड़ी को। आप इसकी साउंड सुनना जब हम सेल्फ मारेंगे। यहाँ सुनना, अब मैं सेल्फ दबाता हूँ, आप यहाँ सुनना इसकी आवाज़। तो आपने देखा इसमें सेल्फ लगाने पे कैसी आवाज़ आ रही है। तो आज हम इसी को चेक करने वाले हैं। तो इसके लिए हम खोलेंगे इसका क्लच कवर और इसका जो बैंडेक्स होता है उसको चेक करेंगे। तो एक बार इसको खोल देते हैं और चेक करते हैं, और फिर आपको भी दिखाएंगे कि इसकी जो नॉइस है वो ख़त्म हुई या नहीं हुई। तो देख लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं।